क्या कर रहे हो तुम इब्राहिम गाड़ी में बैठ के? बातें कर रहे हो? ओ गंदी बात। ओ ये कहाँ से आया तुम्हें? हैं? ये कहाँ से आया? बताओ, ये कहाँ से आया इब्राहिम को? हाँ हाँ, बातें कर लो जल्दी से। बू कैसे करते हो? बू कर दो, बू बू कर दो। ओ हाँ इब्राहिम, ये क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहे हो तुम छोटे बेबी? हाँ ओए, ये क्या कर रहे हो तुम? हाँ कर दो बू। कैसे करते हो? बू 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 बू। क्या हुआ? हाँ तुम्हें हंसी आ रही है आवाज निकालने पे? हैं? तुम जल्दी से बू तो करो। बू कैसे कहते हो? बू बू। कौन है जल्दी से? बू ये कौन छोटा बेबी बैठा है इब्राहिम? ये कौन बेबी गाड़ी में बैठा है? बताओ तुम कहाँ से घूम के आए हो? अभी शॉपिंग करके आए हो? है इब्राहिम शॉपिंग करके आया ना अभी? है ना इब्राहिम? छोटा बेबी शॉपिंग करके आया है? हाँ हाँ, है ना? है ना? क्या हुआ? कहाँ पे रुके हम लोग? गैस स्टेशन पे रुके हुए? तुम बातें ही नहीं कर रहे हो? तुम इतनी सारी बातें करते हो। स्टोरी सुना दो, वो लंबी वाली स्टोरी सुनाओ। सुना दो लंबी वाली स्टोरी। हर लोग बातें करते रहते हो, वीडियो बना रही हूँ तो बातें नहीं कर रहे हो। बू कैसे करते हो तुम? बू कह दो। हवा कहाँ से आ रही है इब्राहिम? छोटी बेबी के पास से कहाँ से हवा आ रही है इब्राहिम तुम्हारे पास? बताओ। ये कहाँ से हवा आई इब्राहिम के पास? इब्राहिम तुम्हारे छोटे से बेर कहाँ है वो? बताओ कहाँ है इब्राहिम? तुम्हारे एक अच्छा सा बेर था ना? रुको मैं बताती हूँ। ये रहा। ओह ये इब्राहिम का बेर है, इतना प्यारा सा। ये क्या है?
पकड़ लो, ये लो, पकड़ लो। पकड़ लो उसको। क्या देख रहे हो? हाँ, ये कौन है इब्राहिम? पकड़ो। ये तुम्हारा फ्रेंड है नया? इब्राहिम का नया फ्रेंड है ये? है इब्राहिम? बताओ। है इब्राहिम का नया फ्रेंड है ये? मजा आया? ये क्या हुआ इब्राहिम? ओह अच्छा, सॉरी सॉरी सॉरी। ये क्या हुआ है? ये क्या हुआ इब्राहिम? चलो अच्छा, बाय बाय कर दो, मैं बंद कर रही हूँ मूवी। बाय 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 कह दो, बाय कर दो, बाय। चलो अच्छा, बाय कर दो, बस मैं बंद कर रही हूँ। सही है। अच्छा इब्राहिम शूज भी पहना है आज, इब्राहिम के शूज भी। चलो। ओह वाह, इब्राहिम तो इतने प्यारे शूज पहना है। फिर तो मैं तू बनाया है। चलो अच्छा, चाय है या कॉफी? चाय। ओह जबरदस्त। चलो थैंक यू। हाँ के पकड़ो। मेरी बना लो थोड़ी सी। क्या करते हो? वीडियो बन रही है। हाँ पता है। चाय है मेरी। तो सर्दी हो रही है, हम लोग लेके अल्सनौर में, और हम घर जा रहे हैं।